खरगोश साढ़ा सारी रात गश्त करता रहिंदा है। जित्थे जिहड़ी शै लब्भे खांदा रहिंदा है। चंगारी बिच पट्ठे पाए हुंदे ने लिलियां वास्ते, इत्थों खाएगा। ओह परां पे ने उत्थों मुंह मारेगा। सारी रात जागदा है, सारा दिन सौंदा है। अस्सलाम वालेकुम जी सारे वीर, मैं तुहाडा वीर उस्मान भट्टी। इस वक्त सुबह के 6:15 हो गए हैं और मौसम इदा बन गया कि लगता सर्दियाँ वापस आ गई हैं। बहुत ठंडी हवा और रिमझिम शुरू हो चुकी है। माशाल्लाह बड़े प्यारे बदल बने हैं। बदल कहते हैं जिमें बहुत ज़्यादा बारिश होनी है। कणकां तैयार ने। वैसे ये इतनी बारिश नहीं हुई, थोड़ी जी रिमझिम हुई है। जोड़ गई है बारिश से। बारिश शुरू हो गई है, वक्त वक्त हो रही है। एक बारी माल डंगर नहा रहे हैं। माल डंगर नहा रहे, काफ़ी वक्फा दिता तो हुण लगता है कि हुण जी झुट्टी लगनी है ना। अल्लाह खैर रखी, हुण कम तकड़ा हो गया। बकरियां जैसा बाहर कढ़ियां कोई नहीं, ये अंदर ही ने। खोते लवे खोता उब्बा होया खड़ा है बेचारा। शुरू हुई है बारिश का चला। वो बका मुठे वे क्या ही वेने वेने खोबा बनदा जांदा। हां नुमान साहब जाना है पट्ठे लैन, हुण दुबक खड़े है चौधरी साहब। आज सर्दी करनी है नहीं, आज बारिश होची बढ़ने पाने। चलो खैर है। ये मुन पठाना काम तो रोजाना लेना। बारिश आहिस्ता आहिस्ता हुण तेज होंदी जा रही है। वो कवा आराम कर रहा है डफरे थल्ले। हाँ तेरियां खैरां। अजे तक तो सुक्का डपरा चोया नहीं, तो अज तरपाल कोई नहीं उत्ते पाई असां। ते अजे जिस टाइम चोने मुन बेचारा नस्से दा बिच निकल के। मज्जां हौली हौली हुण बह रही ने, आइयां बह के इंजॉय करिए बारिश में। कट्टे कट्टे दी माशाल्लाह जिंदगी दी पहली बारिश जी इंजॉय करते पे ने। थार के कुबे होए पे हैं। खोता दस लो तो कोको नहीं हाल बेचारे दा रहा। ओ कमदा भी जी ए नाक तकड़ा हो अजे तू पट्ठे लेने ने। पाड़ छे चो रहे ने जी हुण। आ या लगी कहीं पास जाओ दूर सकदा पे फुरकल। इन्ना को कर के गाओ दूर पर से छट रहा अंदर देखो पानी नहीं ਹੁੰਦਾ। लाइट शाइट मार के चेक कर ले, अंदर ही जांदा पे आवे पानी। नेपाल से तो फिर को नहीं किया, कमरे का नवा बनाया। कोई 2 दिनों फर्क पे है हैं? आई बोर दियां गुलां खुआई जा रही ने बकरियां, दुध बद्धा इंदे नाल। चुंगड़े किन्ने दिते से? ले के ले लियां। वाह माशाल्लाह साड़ियां सारे दिते ने ले। अल्लाह करे खैर अड़े रहन, जिंदे रहन।
बच्चियों को तो माशाल्लाह है, पता नहीं की वेख रहे हैं। ये की वेख रहे हो पुत्री, की तमाशा वेख रहे हो? अच्छा अच्छा, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਬੰਦੇ ਪਏ ਹੋ? ਕਤੂਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਨਹੀਂ? ਕਾਲੇ ਕਤੂਰੇ ਸਾਡੇ ਗਏ। ਅੱਛਾ, ਉਹਦਾ ਸ਼ੋਅ ਵੇਖਣੇ ਵਾਸਤੇ ਲਿਆਂਦੀ ਹੈ ਇੱਥੇ? ਵਾਹ ਆਪੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਰੱਤਾ ਕੁੱਤਾ ਪਕੜ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਵਾਹ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਤੁਹਾਡੀ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਸਦੀ ओए स्कूल क्यों ना हो गए? आज छुट्टी के सारे पाकिस्तान है। सारे पाकिस्तान में छुट्टी की? अच्छा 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 ठीक, छुट्टी इंजॉय कर रहे हो फिर हैं? ठीक ठाक। आम जा रही है सुबह सुबह पट्ठे पड्डन रात्रियां लैके। चौधरी साहब अपना सारा समान जोड़ रहे हैं ड्यूटी ते जाने वास्ते। टटीरी चंगे रौले पाए ने, टटीरी आओ अंडे होंदे बिच गए ने। तेरा डंकी राजा भी जरा बेगी बिल्ली बनया पिया होना। की बना बम्बई वाला बोल टपना है ते आपने सर्दी दी ला जानी है। कि लाग नहीं पूरे हो। अल्लाह हाफिज़।